हमिंगबर्ड एक छोटा रंगीन पक्षी होता है जिसे उसकी तेज गुंजान के पंखों की चलने से और उसके पंखों की तरह भीड़ने से पहचाना जाता है। हमिंगबर्ड को मधुमक्खी पक्षी भी कहते हैं। यहाँ कुछ महत्वपूर्ण बातें हमिंगबर्ड के बारे में हैं। शारीरिक वर्णन: हमिंगबर्ड छोटे आकार के पक्षियों में से होते हैं। सामान्यतः लगभग 7.5 से 13 सेंटीमीटर 3 से 5 इंच लंबाई होती है। इनकी पंखों की रंगीन परत असाधारण होती है और इनमें हरे, लाल, नीले और बैंगनी जैसे विभिन्न रंग हो सकते हैं, जो प्रजातियों के अनुसार भिन्न होते हैं। इनकी लंबी पतली चोंच फूलों से रस पीने के लिए बनी होती है। इनकी जीभ ट्यूबुलर होती है और यह नेक्टार निकालने के लिए बाहर निकल सकती है। व्यवहार: हमिंगबर्ड